दोस्तों आज हम बात करेंगे यूरेका फोर्ब्स का टेंट स्टील वैक्यूम क्लीनर के बारे में। तो दोस्तों अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो आप किस तरह इसको ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखें। मैं आपको प्रैक्टिकली दिखाऊंगा इसके अंदर किस तरह का पार्ट्स लगा होता है और किस तरह इसकी वायरिंग होती है। तो दोस्तों अगर आपको होम अप्लायंस की जो भी इलेक्ट्रिक आइटम होते हैं उनके बारे में कोई भी वीडियो चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आप कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये है यूरेका फोर्ब्स का ट्रेंडी स्टील वैक्यूम क्लीनर। दोस्तों मैं इसको खोलूंगा और दिखाऊंगा आपको इसमें क्या प्रॉब्लम है। दोस्तों मुझे भी नहीं पता इसमें क्या प्रॉब्लम है क्योंकि ये इस टाइम चालू नहीं है। दोस्तों मैं इसको खोल कर देखूंगा और फिर इसमें हम देखेंगे इसमें क्या कमी थी जिसके कारण ये चल नहीं रहा। दोस्तों सबसे पहले इसके पेज हम खोल लेंगे और पेज खोलने के बाद दोस्तों इसके कुछ पीछे पेज हैं और कुछ दो चार पेज ऊपर की तरफ हैं जिनको हम सारे पेजों को खोलने के बाद इसको ओपन करेंगे और फिर हम देखेंगे इसमें क्या कमी थी जिसकी वजह से ये नहीं चल रहा। और दोस्तों इसमें एक पीसीबी लगी हुई होती है जिससे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है। पीसीबी में प्रॉब्लम आ जाती है जिससे ये चलता नहीं। और दोस्तों पीसीबी में ज़्यादा कुछ पार्ट्स नहीं होते हैं, उनको भी आप सही कर सकते हैं। मैंने पहले भी उसके बारे में एक वीडियो बनाया हुआ है। और दोस्तों वो एसीसी का वैक्यूम क्लीनर था, उसमें पीसीबी की प्रॉब्लम थी, उसको भी मैंने सही करके दिखाया है। तो दोस्तों कुछ पेज ऊपर थे और कुछ नीचे जिनको हमने सारे पेजों को खोल लिया। पेज खोलने के बाद दोस्तों ये इस तरह ओपन हो जाएगा। दोस्तों ध्यान रखें जिस तरह आपने ये खोला है उसी तरह आपको ये सेट करना है दोस्तों। और इसके हम वायरिंग देख सकते हैं किस तरह इसकी वायरिंग होती है। दोस्तों इसकी प्लेट में एक इसका स्विच लगा हुआ है जिससे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है। और इसमें एक छोटी सी पीसीबी लगी हुई होती है। और दोस्तों ये साइड में वो जो बटन है जिसको मैं दबा रहा हूँ इससे इसकी वायर जो होती है ऑटोमेटिक अंदर चली जाती है। और दोस्तों अभी मैं इसको जूम करके दिखाऊंगा जिससे आप देख सकते हैं इसमें एक पीसीबी लगी हुई है छोटी सी और कुछ ट्रांजिस्टर इसके अंदर हैं जिनसे इसकी स्पीड कंट्रोल होती है। और उसके ऊपर जो इसकी मोटर है ये जो वाइट वाले में इसमें एक हीटिंग ऑटो कट लगा हुआ है। और दोस्तों इसके बाद हम देखेंगे इसमें साइड में एक इसकी मेन वायर थी जो हटी हुई है जिसके कारण ये नहीं चल रहा था। तो दोस्तों इसमें वायर ही हटी थी, शायद ये वाइब्रेशन से और रखने करने में हिल गई थी जिसकी वजह से नहीं चल रहा था। दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ नहीं होता, या तो पीसीबी में प्रॉब्लम आती है या फिर इसकी वायरिंग ख़राब होती है। जो वायर होते हैं जो खींचते हैं और हम इसको वापस अंदर डालते हैं वो वायर ख़राब होती है, या फिर इसकी पीसीबी में प्रॉब्लम आती है जिसको हम आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों मैंने उसके लिए एक पीसीबी के लिए पहले एक वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। और अगर आप कहेंगे तो मैं फिर भी जो भी आपका वैक्यूम क्लीनर है उसके बारे में एक वीडियो और बना दूंगा। दोस्तों आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं अगर आपके पास कोई वैक्यूम क्लीनर में कोई प्रॉब्लम है तो। और दोस्तों आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए तो आप हमारे वीडियो के नीचे कमेंट करें ताकि मैं आपको इसी तरह की और वीडियो बनाकर दूंगा। तो दोस्तों इस तरह इसमें वो वायर था हमने लगा दिया। और वायर लगाने के बाद दोस्तों जैसे हमने इसको खोला था उसी तरीके से हमको इसको फिट करना है। तो दोस्तों अभी मैं इसको फिट करके आपको दिखाऊंगा। दोस्तों वो तार जो हटा था वो तो मैंने लगा दिया इसका, उसके बाद हम इसको फिट करेंगे। हमने सारे इसके पेच वगैरह लगा दिए और उसी तरीके से जिस तरीके से हमने इसको खोला था सेम एग्जिट उसी तरीके से हमने इसको फिट कर दिया। और फिट करने के बाद दोस्तों ये आपका यूरेका फोर्ब्स का टेंट स्टील वैक्यूम क्लीनर रेडी हो चुका है। और दोस्तों अब ये वायर भी आपको देखना होता है कि अगर कई बार क्या होता है कि सेट नहीं बैठता, जिससे आपकी जो ये वायर है अंदर जाती है वो वायर अंदर नहीं जाती। आप इस स्विच को एग्जैक्ट सही तरीके से बिठाएंगे तो ये सही प्रॉपर काम करेगी। और दोस्तों इस स्विच को थोड़ा सा भी आगे पीछे ना करें, अगर इसके लॉक वगैरह टूट जाते हैं तो इनका मिलना मुश्किल होता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो दोस्तों इस तरह आप अपने वैक्यूम क्लीनर को ठीक कर सकते हैं। अगर फिर भी आपका कोई सवाल है तो कमेंट करें, हम आपके सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों आपने देखा किस तरह मैंने यूरेका फोर्ब्स
ट्रेंड स्टील के वैक्यूम क्लीनर को रिपेयर करके दिखाया। अगर फिर भी आपका कोई सवाल है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का जवाब देने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।